अगर तुम्हारे भी बैकग्राउंड में नॉइज आते हैं कुछ इस तरीके से तो तुम उसको 1 मिनट में रिमूव कर सकते हो ऐसे। हाँ तो वीडियो का एंड तक देखना ताकि तुम्हें सब कुछ समझ आ जाए। आज डे 21 ऑफ 30 डेज एडिटिंग टिप सीरीज। सबसे पहले तुम्हें इस वेबसाइट पे आ जाना है एंड यहाँ पे तुम अपनी वीडियो इंपोर्ट कर देना, या फिर तुम अपना जो भी म्यूजिक है उसको भी इंपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। एंड यहाँ पे वीडियो इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पे थोड़ा टाइम लेगा, ठीक है, जनरेट होने में थोड़ा टाइम लगा, एंड हम वेट कर लेते हैं। एंड नाउ हमारा वीडियो जो कि रेडी हो चुका है बिल्कुल, एंड ये वेबसाइट बिल्कुल कम्प्लीटली फ्री है, ओके। एंड इसका नाम जो कि मैंने कैप्शन में दे दिया है तो वहाँ पे चेक कर लेना, एंड हाँ आगे के लिए फॉलो भी कर लो।